उससे अच्छा चकमा दिया। अपनी एक आंख बचा। ये क्या? तुम पी रहे हो क्या? हाँ पी रहा हूं। हमारा हाथ स्टीयरिंग पर है और इंजन भी चालू है। चालू तो है। इंजन वो क्या होता है? सुनिए सर, आपको इसमें फूंक ये मारना क्या होगा। चीज है? हुक्का? और